रेगिस्तान की गर्म रेत पर एक ऐसा पक्षी दौड़ता है जो देखने में बुलेट ट्रेन जैसा लगता है। वीडियो शुरू करने से पहले एक लाइक करना जरूर। इसका नाम है रेड रोनर। लोग इसे रेगिस्तान की बुलेट ट्रेन कहते हैं क्योंकि ये बिना किसी पटरी के तेजी से भागता है। रेड रोनर दक्षिण पश्चिम अमेरिका और मेक्सिको के रेगिस्तान में पाया जाता है। ये पक्षी उड़ने के बजाय जमीन पर ज्यादा दौड़ना पसंद करता है। अपनी स्पीड की वजह से इसकी तुलना बुलेट ट्रेन से की जाती है। इस पक्षी की दौड़ने की स्पीड लगभग 32 से 42 किलोमीटर प्रति घंटे के हिसाब से पहुंच जाती है। ये उड़ने वाले पक्षियों में सबसे तेज दौड़ने वाले पक्षी के रूप में माना जाता है। रेड रोनर सांप, छिपकलियां, कीड़े और यहाँ तक कि जहरीली रेटल स्नेक का भी शिकार कर लेता है। इसकी तेज स्पीड और चतुराई उसे शिकार पकड़ने में मदद करती है। ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करना जरूर।